श्री लक्ष्मी स्तोत्र। इंद्र बोले, संपूर्ण लोगों की जननी, विकसित कमल के सदृश नेत्रों वाली, भगवान विष्णु के वक्षस्थल में विराजमान कमलोद्भव श्री लक्ष्मी देवी को मैं नमस्कार करता हूँ। कमल ही जिनका निवास स्थान है, कमल ही जिनके कर कमलों से सुशोभित है, कमल दल के समान ही जिनके नेत्र हैं, उन कमलामुखी कमलनाथ प्रिया श्री कमला देवी जी की मैं वंदना करता हूँ। हे देवी, तुम सिद्धि हो, स्वाहा हो, सुधा हो और त्रिलोकी को पवित्र करने वाली हो, तथा तुम ही संध्या, रात्रि, प्रभा, विभूति, मेघा, श्रद्धा और सरस्वती हो। हे शोभने, यज्ञ विद्या, महाविद्या और ग्रह विद्या तुम ही हो। हे देवी, तुम ही मुक्ति फलदायिनी आत्म विद्या हो। हे देवी, आणविक्ष की वेदत्रयी वार्ता दंड नीति भी तुम ही हो। तुम ही ने अपने शांत और उग्र रूपों से यह समस्त संसार व्याप्त किया हुआ है। हे देवी, तुम्हारे बिना और कौन ऐसी स्त्री है जो देव देव भगवान गदाधर के योगीजन चिंतित सर्वयज्ञ में शरीर का आश्रय पा सके। हे देवी, तुम्हारे छोड़ देने पर संपूर्ण त्रिलोकी नष्ट प्राय हो गई थी, अब तुम्ही ने उसे पुनः जीवन दान दिया है। हे महाभागे, स्त्री, पुत्र, ग्रह, धन, धान्य तथा सुहृदय से सदा आप ही के दृष्टिपात से मनुष्यों को मिलते हैं। हे देवी, तुम्हारी कृपा दृष्टि के पात्र पुरुषों के लिए शारीरिक आरोग्य, ऐश्वर्य, शत्रु पक्ष का नाश और सुख आदि कुछ भी दुर्लभ नहीं है। तुम संपूर्ण लोकों की माता हो तथा देव देव भगवान हरि पिता है। हे मात, तुमसे और श्री विष्णु भगवान से यह सकल चराचर जगत व्याप्त है। हे सर्व पावनी, हमारे कोश, गोष्ठ, ग्रह, भोग सामग्री, शरीर और स्त्री आदि को आप कभी न त्यागे, अर्थात इनमें भरपूर रहें। अहि विष्णु वक्षस्थल निवासनी, हमारे पुत्र, सिद्धिद, पशु और भूषण आदि को आप कभी न छोड़ें। हे अमले, जिन मनुष्यों को तुम छोड़ देती हो, उन्हें सत्व, सत्य, सोच, शील आदि गुण भी शीघ्र ही त्याग देते हैं। तुम्हारी कृपा दृष्टि होने पर तो गुणहीन पुरुष भी शीघ्र ही शील आदि संपूर्ण गुण तथा कुलीनता व ऐश्वर्य आदि से संपन्न हो जाते हैं। हे देवी, जिस पर तुम्हारी कृपा दृष्टि है वही प्रशंसनीय है, वही शूरवीर और पराक्रमी है। हे विष्णु प्रिय, हे जगजननी, तुम जिससे विमुख हो उससे तो शील आदि सभी गुण तुरंत अवगुण में बदल जाते हैं। हे देवी, तुम्हारे गुणों का वर्णन करने से तो श्री ब्रह्मा जी की रचना भी समर्थ नहीं है, फिर मैं तो क्या कर सकता हूँ। अतः हे कमल नयने, अब मुझ पर प्रसन्न हो और मुझे कभी ना छोड़ो।